बारिश के बाद हमारे घर में पुलम जो है तैयार है। और ये पानी का टैंक है हमारा बहुत बड़ा। आड़ू भी जो है तैयार हैं, आड़ू भी कोई भी खा सकता है। तो ये है मूंगफली हमारी, मूंगफली की भी जो है खेती घर पे हो रही है। और उसके बाद जो ये हमारा घर है पाथर वाला, और एक और है ये गोभी हमारी तैयार हो रही है जो है, क्योंकि बारिश हुई है तो अच्छा मौसम नज़र आ रहा है। ये सेब है, डिलीशियस सेब है, ये बहुत सुंदर जो है डिलीशियस सेब के पेड़ हैं काफ़ी। और यहाँ पर ये आलू खोदने का काम चल रहा है, तो आलू हमारे वहाँ खुदाई हो रही है। बढ़िया तब होता है और ये जब आलू देखिए। और मैं चंदन सिंह नयाल, पर्यावरण अभी प्रेमी। शिकाली गंदी